न जाने कब समझेंगे इंसान की पहाड़ सुविधाओं के लिए नहीं, शांति के लिए बने हैं। हर जगह रोपवे या एनएच की जरूरत नहीं, पहाड़ पगडंडियों से खूबसूरत बनते हैं। हर साल बढ़ती आपदाएं हमें बताती है कि ठहरो, ये ट्रैफिक की आवाजें शहरों में रहने दो। पहाड़ में देव संस्कृति गूंजती अच्छी लगती है। पहले भी कहता था और आज भी कहता हूँ, जो सीना चीर के मिलता हो वो टूरिज्म नहीं चाहिए पहाड़ों को।